हे गाइस व्हाट इज अप। तो मेक श्योर कि अगर आप आ ही गए हो, व्लॉग आपने ओपन कर ही लिया है, तो ये व्लॉग पूरा देख के जाइएगा, ठीक है। हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल और आई होप आपको मेरा लास्ट शॉर्ट वीडियो बहुत ही पसंद आया होगा। और अभी का टास्क है मेरा, मैं जाने वाला हूँ अपने ताया जी के साथ। तो मैं वही रेडी होने की कोई ज़रूरत नहीं थी इतना, क्योंकि मैं अपने बाबा बालकनाथ जी के यहाँ तक जाने वाला हूँ उनको छोड़ने, उनको कुछ काम है। आज का दिन तो बहुत ही बिजी होने वाला है मेरा, क्योंकि आज मुझे फ्रिज साफ़ करना है और भी मम्मी के साथ क्यारियों की फ्रंट वाली क्यारियाँ वो भी साफ़ करवानी है। और साथ ही साथ मुझे आज कपड़े भी धोने अपने, क्योंकि मेरे कपड़े धुले हुए नहीं हैं, तो मेरे को साथ में धुलवाने पड़ेंगे या धोने खुद ही पड़ेंगे। तो अभी गाइस ताया जी का वेट हो रहा है और वो आ गए हैं ताया जी और अभी हम निकलने वाले हैं। हेलो गाइस, तो अभी मैं जस्ट पहुंच गया हूं घर ताया जी को छोड़कर, और अभी अपने नेक्स्ट टारगेट पूरे करते हैं। भाई साहब पहले तो आप मेरी हालत देख लो, ये पूरी शर्ट गिल्ली और शॉर्ट्स भी इस वक्त गिल्ले हो चुके हैं। तो गाइस ये शर्ट जो भीगी हुई है ना, ये भीगी है क्यारियों का काम करके। और मैं आपको बता देता हूँ अभी हमने क्या फिनिश किया। जो सामने वो क्यारी है वो घास दिखाई दे रहा है आपको, और मम्मी अभी भी लगे हुए हैं, वो वाली साफ़ की और मैं आया हूँ पानी लेने। अभी वो ख़त्म हो गया तो अभी पानी वगैरह पियेंगे, तो फिर इसके बाद देखते हैं कि क्या करेंगे हम। और मैं अभी पानी और कोल्ड ड्रिंक लिमका लेके आ रहा हूँ, फिर फ्रेश होते हैं नहा धो के, फिर आगे का देखेंगे क्या करेंगे, क्योंकि गर्मी बहुत है। अभी बाहर काम होने से तो रहा, बाहर नहीं हो सकता अभी काम भाई। जिस हिसाब से भीग गए हैं ना पसीने से, उस हिसाब से मेरे को बहुत मुश्किल लग रहा है। मैं अभी हाथ मुंह धो के भी आ गया हूँ, लेकिन बिना पंखे के बुरा हाल है। सारा काम फिनिश करके अभी जस्ट 1 घंटा पहले हम फ्री हुए, नहाए धोए और खाना खाया। अब थोड़ी सी रेस्ट करने के बाद मेरे को अंकित की कॉल आ गई, मुझे उसके साथ जाना पड़ेगा, उसकी मासी को लाने जाना है सलोनी। तो अभी वो गाड़ी लेकर आ रहा है। वैसे तो टास्क मेरे पास और भी थे, लेकिन वो वाले मैं हल्के से निपटा के अब उसके साथ जा रहा हूँ, क्योंकि वो दोस्त है और उसने मुझे कहा है जब मुझे किसी काम पे ज़रूरत पड़ती है तो वो चलता है, अब उसे पड़ी है तो मैं जा रहा हूँ। तो दोस्ती में इतना चलता है। तो मम्मी से भी पूछ लिया, उन्होंने कहा ठीक है चले जाओ, दोपहर का टाइम है, जब तक काम वाला टाइम हो जाएगा तो मैं वापस आ जाऊंगा। तो गाइस अभी हम पहुंच चुके हैं सलोनी, मैं आपको दिखा देता हूं। ये है सलोनी और अभी वेट कर रहे हैं अंकित की मासी का, वो थोड़ा सा पीछे है, वो यहाँ आएंगे फिर गाड़ी में बैठेंगे, फिर हम चल पड़ेंगे। तो यहाँ तो मौसम भाई बारिश वाला हो रहा है, और अपने यहाँ पे तो बहुत गर्मी है और धूप। यहाँ पे थोड़ी सी बारिश हो भी गई है और ठंडा मौसम है, लेकिन गाड़ी के अंदर पसीना पड़ ही रहा है। तो गाइस अभी अंकित के घर पहुंच चुके हैं, पानी वगैरह पिएंगे फिर घर चल पड़ेंगे। अभी हम यहाँ पे गाड़ी मोड़ने आए हुए हैं। ₹500 दो किराया कितनी दिते सवेरे। और गाइस मासी अभी कोल्ड ड्रिंक डाल रहे हैं। मासी बोले अभी वीडियो बना, पहले क्या बनाए।
तो गाइस अभी हम घर पहुंच चुके हैं, अंकित भी आया साथ में, उससे थोड़ी देर बातचीत करेंगे फिर वो भी निकल जाएगा। मैं तो बोल रहा हूँ उसको रुकने को, लेकिन वो नहीं मान रहा है कि मैं रुकूंगा। बाकी मम्मी ने स्टार्ट कर दिए भाई कपड़े धोने। गाइस अभी हमने चाय वगैरह पी ली और मैंने आपको बताया था ना ये फ्लावर बहुत ही बढ़िया लगेंगे। तो अभी हम जा रहे हैं अंकी के लिए खीरा तोड़ने और बारिश भी लग पड़ी है, आप देख सकते हो मौसम क्या ही हो गया अभी। चलते हैं अभी अंकित के लिए खीरा तोड़े। पर दिन नतल ले अंकी। हाँ तो मैंने इधर देखा था ऊपर से और वो भगवान की दया से बढ़िया होना चाहिए। गाइस कपड़े धोने का काम भी लगभग फिनिश हो ही चुका है। हाँ तो गाइस मैं अभी कपड़े धो के फ्री हो चुका हूँ और क्या रिस्पॉन्स आ रहा है। 3 घंटे होने को आए हैं वीडियो को अपलोड किए हुए और कम से कम 120 के करीब व्यू आ गए हैं। और गाइस अब आप क्या एक्सेप्ट करते हैं मेरे से कि मैं अभी और क्या बनाऊं। बहुत सी चीज़ें जो अभी छूट रही हैं, मेरी ड्राइंग छूट रही है, मेरे वो जो मैं पॉट बनाने वाला था अंडे की ट्रे वाला वो छूट रहा है। मतलब क्या ही बोलूं अभी इन सब चीज़ों के लिए। बाकी मेरा भी करियर भी है तो उसकी तरफ भी मेरे को ध्यान देना पड़ेगा, क्योंकि ये तो मेरा पैशन है और मनी के लिए भी कुछ करना पड़ेगा। तो फिलहाल अभी उस तरफ भी मैं ध्यान देने वाला हूँ। और सच बताता हूँ ऐसे मैं ज़्यादा टेंशन नहीं लेता हूँ, लेकिन फिर भी अब एज 23 के करीब हो चुकी है तो अभी विद इन 2 या 3 इयर्स के अंदर अंदर मेरे को जॉब भी लेनी ही लेनी है, अच्छे वाली। अब मतलब सरकारी हो फिर तो कोई भी चलेगी, लेकिन अगर प्राइवेट हो तो फिर थोड़ी अच्छी हो। और देख सकते हो कि फ़ैन ऑफ करना पड़ता है और पसीना पड़ जाता है। और गाइस अगर आपको ये ब्लॉग अच्छा लगा तो लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा और उस वीडियो को शेयर कीजिए। इसको मत कीजिए, मैं नहीं बोल रहा हूँ इसको शेयर कीजिए, नो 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 नो, इसको शेयर मत कीजिए, लाइक मत कीजिए, डिसलाइक कर दिए बेशक। लेकिन जो लास्ट वीडियो है, सेकंड एपिसोड है जानू एंड भाई का टॉक एपिसोड, उसको इतना शेयर कीजिए, इतना शेयर कीजिए कि मेक मी वायरल, मेरे को वायरल कर दीजिए यार, मेरे को वायरल कर दीजिए। मैं वायरल होने के लिए तैयार हूँ बिल्कुल, और दिल से खुशी होती है मेरे को ऐसी वीडियो बनाने में। मतलब एक क्रेज सा है मेरे को, इतना क्रेज था मैंने पूरी रात को एडिटिंग की और इतनी कटिंग वो शो, मतलब बहुत डिफिकल्ट हो जाता है। और आपने देखा होगा वीडियो में एक पार्ट आया था कि उसमें मेरे को कितना पसीना पड़ा हुआ था, तो वो पसीना मतलब हर शॉट में पड़ रहा था, मैं साफ कर रहा था फिर पड़ जा रहा था एकदम से, क्योंकि गर्मी इतनी, अभी बारिश भी नहीं हुई। तो ठीक है अभी मैंने बहुत बोल लिया गाइस, आप इतना नहीं सुन सकते हो तो ठीक है, टेक केयर, बाय, नेक्स्ट ब्लॉग में मिलते हैं। जय बाबे दी।